तो दोस्तों जो हमारे घरों में होम थिएटर लगे होते हैं उसमें कभी कभार चलते चलते एक स्पीकर चल रहा होता है या दो स्पीकर चल रहा होता है, फिर दो स्पीकर चलते नहीं है। तो गाइस यार उसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जो लोग चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो गाइस यार ऐसी कंडीशन में अगर आपके घर में 4 स्पीकर वाले होम थिएटर हैं, जो ये सामने रखा हुआ है दोस्तों, इसमें भी ऐसी फॉल्ट बन रही है। 4 स्पीकर वाले होम थिएटर है और उसमें एक चल रहा है। तो गाइस यार इस तरीके से रिपेयर करना है, मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस यार सबसे पहले आपको इस होम थिएटर के बैक पैनल पे जाना है। देखिए दोस्तों होम थिएटर इस वक्त ऑन है, आपको बैक पैनल पे जाना है और एक म्यूज़िक प्ले करके आपको ये चेक करना है कौन सा स्पीकर आपका चल रहा है। देखिए दोस्तों मैं म्यूज़िक प्ले करके दिखाता हूँ आपको। देखिए दोस्तों म्यूज़िक प्ले कर रहा हूँ। देखिए फ्रेंड्स म्यूज़िक प्ले किया तो गाइस यार म्यूज़िक प्ले करते ही हमारा ये वाला स्पीकर चल रहा है। ये दोस्तों सामने वाला स्पीकर चल रहा है, बाकी सब बंद है दोस्तों, कोई सा भी नहीं चल रहा। देखिए दोस्तों कोई सा भी नहीं चल रहा। तो गाइस यार ऐसी कंडीशन में आपको सबसे पहले करना है, जो ये हमारा स्पीकर चल रहा है उसकी लीडें सब निकाल के, और इन जो 3 सॉकेट लग रही है हमारी, ये देखिए दोस्तों जो यहाँ पे हमारी 3 सॉकेट लगती है, इनमें लगा के देखना है। अगर दोस्तों इसमें लगाने पे आवाज़ आती है तो गाइस यार उस कंडीशन में आपका स्पीकर बिल्कुल, वो होम थिएटर बिल्कुल ओके है और स्पीकर में दिक्कत है। तो गाइस यार हम चेक कर रहे हैं लगा के। ये वाली स्पीकर चल रही थी, ये वाली, इसे लगा के देखिए, ये वाली, इसको लगा के देखिए एक बार। देखिए गाइस चल रहा है, इसमें भी, इसमें नहीं चल रहा है दोस्तों। चल रहा है दोस्तों, चल रहा है। थोड़ी सी लीड की दिक्कत है। देखिए दोस्तों इसमें भी चल रहा है, इसमें लगाइए। देखिए दोस्तों इसमें भी चल रहा है, थोड़ी लीड की दिक्कत है। अब इसमें लगाइए। देखिए दोस्तों इसमें भी चल रहा है। यानी दोस्तों इससे हम साफ कह सकते हैं कि हमारा होम थिएटर तो ओके है बिल्कुल, पर दोस्तों ये जो हमारी 3 स्पीकर रखी हुई हैं इनके पीछे, ये बिल्कुल नहीं चल रही हैं। तो इनमें कोई दिक्कत होगा, ऐसी क्या दिक्कत आ गई इसमें दोस्तों हम बताने वाले हैं आपको। तो भाई फटाफट से इन स्पीकरों को उतारिए, होम थिएटर को पीछे रखिए और इन स्पीकरों को उतारिए। तो दोस्तों हम इसे स्पीकर को लेके चलते हैं नीचे और फिर इसे रिपेयर करके दिखाते हैं। हम कस्टमर के घर पे आए हुए थे रिपेयर करने के लिए। तो गाइस फटाफट से इसे उतार लेते हैं, इसके तार काफ़ी उलझ रहे हैं। तो दोस्तों हमने इन तीनों स्पीकरों को नीचे उतार लिया, हम कस्टमर के घर पे ही रिपेयर कर रहे हैं। तो गाइस यार ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, सबसे पहले एक बैटरी लेनी है आपको, और जो स्पीकर की हमारी जो लीड होती है इसमें लगा के चेक करना है। ये जो दोस्तों ये हमारी नेगेटिव की होती है, ये प्लस की होती है हमारी वायर। देखिए दोस्तों ये हमारी प्लस की होती है, ये माइनस की होती है। तो गाइस यार आपको कोई सा भी वायर किसी पे भी बैटरी पे लगा के देखना है। देखिए दोस्तों इसमें प्लस माइनस का तार दे रखा है बैटरी में। तो गाइस यार हम सबसे पहले इसे लगा के देखते हैं। अगर स्पीकर में आवाज़ आ रही होगी तो दोस्तों स्पीकर सही हो सकता है, और इस कंडीशन में आपकी लीड से दिक्कत हो सकती है। जो लीड कभी कभी इसमें मॉइस्चर आ जाता है, तो गाइस यार इसको हल्का सा रब करके और फिर आप लगा दीजिए, आपका स्पीकर चलने लगेगा। तो गाइस यार देखिए मैं बताता हूँ आपको। देखिए फ्रेंड्स इसमें आवाज़ आ रहा है, आपको सुनाई दे रहा होगा। तो गाइस यार ये तो स्पीकर चल रहा है, आप ज़रा इसको इसमें लगा के देख लेते हैं एक बार। तो ये भी, इसमें भी दोस्तों वैसे मेरे को दिक्कत नहीं लग रहा, पर चेक कर लेते हैं एक बार। देखिए फ्रेंड्स ये भी स्पीकर बिल्कुल ओके चल रहा है। अब दोस्तों ये तीसरे को चेक कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड इसमें थोड़ी दिक्कत लग रही है, इसे हम रिपेयर कर देंगे। यहाँ से शायद लग रहा है लीड की दिक्कत है इसकी। एक बार और अच्छे से लगा के देखते हैं वायर, अगर नहीं चला तो इसे ओपन करके फिर रिपेयर करके आपको दिखाते हैं हम। देखिए फ्रेंड्स ये स्पीकर नहीं चल रहा बस हमारा। तो गाइस यार इसको सिंपली क्या करना है, आपको इसे खोलना है। लीड तो यहाँ से अभी सही लग रही है, एक बार ज़रा वायर चेक कर लेना आपको, कहीं से वायर कट पिट तो नहीं रहा। देखिए दोस्तों हमारे को दोस्तों यहाँ पे दिख रहा है ये तार बिल्कुल कट रही है, यहाँ से चूहे हुए ने कतर रखा। तो गाइस यार इसको सबसे पहले यहाँ से छील के जोड़ देना है, फिर भी ना चले फिर आपको स्पीकर ओपन करके फिर चेक करना है बैटरी से। तो गाइस यार फटाफट से हम इसे यहाँ से तार छील के जोड़ के दिखाते हैं आपको, जब तक वीडियो पे बने रहिएगा। तो दोस्तों हमने इसमें देखिए दोस्तों वायर में टेप भी लगा दिया। अब इसे चेक करके देखते हैं, अगर अब भी ऐसा फॉल्ट आएगा तो इसे हम ओपन ही करके देखेंगे डायरेक्ट। देखिए फ्रेंड्स हमने वायर सही से लगानी है बिल्कुल। देखिए फ्रेंड्स अब एक बार में आ रहा है दोस्तों, एक बार में आवाज़ आ चुकी है अब।
तो गाइस यार ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना था, स्पीकर तो हमारे सही थे, हमें इसे ओपन भी नहीं करना पड़ा, बस एक स्पीकर से वायर कट रहा था। तो गाइस यार ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, जो ये हमारे ये होते हैं ना ये माइनस के वायर, इस पर थोड़ा रब कर देना किसी चीज़ से और इसे हल्का हल्का दबा देना जिससे थोड़े टाइट हो जाए और उसमें सॉकेट में जब लगे तो पूरे पकड़ बना के रखे और फिर कभी जल्दी ऐसी दिक्कत ना आए। तो गाइस यार आपको कस्टमर के ऐसा काम करके देना ताकि अगली बार भी कस्टमर आपको याद करे। देखिए फ्रेंड्स, हम सभी को दबा देते हैं हल्का हल्का, ज़्यादा तेज़ नहीं दबाना नहीं तो पिन मुड़ जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, तो गाइस यार इतना काम करने के बाद हल्का हल्का इसे रब करके और हम इसे होम थिएटर में लगा के आपको चला के दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स हमने इस स्पीकर को बिल्कुल अच्छे से रिपेयर कर दिया है। ये देखिए दोस्तों, हमने इसके पीछे एक कागज़ लगा दिया है जिससे दोस्तों ये जो हमारी सॉकेट लग रही थी ढीली हो रही थी। तो दोस्तों कस्टमर के पैसे बचाने के लिए हमने इस तरीके से कर दिया। अब ये कभी ऐसी दिक्कत नहीं बनेगी, इसमें ये सॉकेट एकदम टाइट हो चुके हैं और दोस्तों ऐसे मॉइस्चर भी नहीं आएगी। हमने बिल्कुल बढ़िया तरीके से कर दिया। अब इसे ज़रा आपको चला के दिखाते हैं, इसकी थोड़ी वॉल्यूम तेज़ करते हैं। देखिए दोस्तों, इस यहाँ से वॉल्यूम तेज़ करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, गाइस यार सारे स्पीकर बिल्कुल प्रॉपर वर्क कर रहे हैं। अब ऐसा कोई भी दिक्कत नहीं रहा इस होम थिएटर में। हमने कस्टमर के घर पे आगे से रिपेयर करके गए। तो गाइस यार थोड़ी सी आपको दिक्कत हुई होगी वीडियो में, पर दोस्तों हमने पूरी फॉल्ट को एकदम आसानी से सॉल्व कर दिया है। अगर आपके घर में इस तरीके से दिक्कत आती है, 4 में से 2 स्पीकर चल रहे हो या 3 स्पीकर चल रहा है, एक स्पीकर भी ना चल रहा हो, तो गाइस यार इसी तरीके से आप पहले इसे स्पीकर को चेक कीजिए। अगर स्पीकर सही है तो गाइस यार इसके अंदर आप इसके बोर्ड से देख सकते हैं बोर्ड में से क्या फॉल्ट आ गई है, आईसी में दिक्कत है, किस चीज़ में फॉल्ट है। दोस्तों अंदर से दिक्कत हो सकती है। पहले आप स्पीकर चेक कीजिए, फिर इसके वायर चेक कीजिए, फिर आप इसके अंदर जाइए, फिर इसके वोल्टेज चेक कीजिए, आईसी चेक कीजिए, फिर दोस्तों आईसी रिप्लेस कीजिए। वैसे दोस्तों ज़्यादातर कंडीशन में आपका यही ख़राब होगा लीड। तो दोस्तों इस कंडीशन में आप ऐसे रिपेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।